بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين لقد قال الله عز وجل في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين مختصر حمد و صلاة کے بعد میرے انتہائی واجب الاحترام بزرگوں دوستوں ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یقیناً ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم سب کو یہاں پر اپنے پیارے حبیب اور ہمارے آقا مولا جناب سیدنا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر کرنے اور سننے کے لیے جمع فرمایا. اس دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہمیں بے پناہ نعمتیں عطا فرمائیں، جو ہم پر احسانات فرمائے، جو ہمیں انعامات عطا فرمائے، ان تمام پر انعامات میں سے سب سے بڑا انعام ہمارے لیے یہ ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. ہم کسی بھی زمانے میں پیدا ہو سکتے تھے، لیکن اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں پیدا ہونا یقیناً محض اللہ کا بہت بڑا فضل ہے ہم پر کہ اللہ نے ہمیں ایسے عظیم الشان آقا کی امت میں پیدا فرمایا، تو صرف اپنی امت کے ہی نبی نہیں ہیں بلکہ نبیوں کے نبی ہیں، سارے نبیوں کے سردار ہیں، بلکہ ایک ایسے عظیم الشان نبی جو کہ باعث تخلیق دو جہاں ہیں، جن کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو تخلیق فرمایا. کہ کتاب ہستی کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا، وجود ہستی ابھر نہ سکتی، وجود لوح و قلم نہ ہوتا، زمین نہ ہوتی، فلک نہ ہوتا، عرب نہ ہوتا، عجم نہ ہوتا، یہ محفل کون و مکان نہ ہوتی اگر وہ شاہ امم نہ ہوتا. تو جو کچھ تخلیق ہوا ان کے لیے تخلیق ہوا، اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں ایسی عظمتیں، رفعتیں اور بلندیاں عطا فرمائیں کہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے ذکر کی بلندی کا یوں اعلان فرمایا، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، کہ ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا ہے. ذکر کی بلندی کا عالم یہ ہے کہ ان کا ذکر فرش پر کیا جائے تو اس کی گونج عرش تک سنائی دیتی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین مسجد نبوی کے صحن میں بیٹھے ہوئے محو گفتگو ہیں کہ حضور جانِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں اور آپ اپنے اصحاب سے پوچھتے ہیں کہ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ عرض گزار ہوتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ حضور آپ سے پہلے
हम गुमराही में घिरे हुए थे, जहालत में घिरे हुए थे। हम एक ऐसी जिंदगी गुजार रहे थे जो कभी भी काबिले फखर नहीं हो सकती थी, मगर हुजूर आप आए तो आपके आने से हमारी बिगड़ी बनी। हमें इल्म मिला, हमें ईमान मिला, हमें ईकान मिला, हमें कुरान मिला, हमें हिदायत मिली है। आज जो कुछ हमारा वकार है, इज्जत है, अजमत है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका उम्मती होने की वजह से है। हम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं, मन्ना अलैना बिका या रसूल अल्लाह, कि अल्लाह ने आपको भेजकर हम पर एहसान फरमाया है। तो इस नेमत के मिलने पर हम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क्या वाकई इसीलिए बैठे हो? उन्हें कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम है हम इसीलिए बैठे हुए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साहब से कहा कि देखो, मैं तुम्हें झूठा नहीं समझता जो मैंने तुमसे ताकीदन ये कसम ली है, बल्कि बात इतनी बड़ी है कि जब तुम यहाँ पर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हो तो जिस परवरदिगार का तुम शुक्र अदा कर रहे हो तुमसे बेखबर नहीं है। तुम यहाँ उसका शुक्र अदा कर रहे हो, तुमने यहाँ महफिल सजाई हुई है, इसी तरह एक महफिल अर्श पर भी सजी हुई है, और फरिश्तों के सरदार जिब्रील अमीन मुझे बताने आए कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके चंद अस्हाब मस्जिद नबवी में बैठकर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं कि अल्लाह ने आपको भेजकर उन पर एहसान फरमाया, और अल्लाह फरिश्तों की महफिल में आपके गुलामों पर फख्र फरमा रहा है कि देखो कैसे कैसे बंदे हैं मेरे, कि जब मैंने इन्हें इतनी बड़ी नेमत अता फरमाई तो मेरा शुक्र अदा कर रहे हैं। तो दर हकीकत जब उनका जिक्र यहाँ पर होता है तो उसकी बुलंदी ऐसी होती कि हमारा जिक्र मलय आला में होना शुरू हो जाता है। हम उनका जिक्र क्या बुलंद कर सकते हैं? यकीनन ये हमारी खुशबख्ती है कि हम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करने के लिए यहाँ पर जमा हुए। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अजमत और रिफतों का बयान कुरान मजीद फुरकान हमीद में जा बजा हमें नजर आता है। तीसरे सिपारे की जो पहली आयत मुबारक के जुज मैंने आपके सामने तिलावत किया, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया, तिलकर रुसुलु फद्दलना बअदहुम अला बअद। ये जो अंबियाए कराम हैं, ये जो रुसुल इवान हैं, नबी होने में और रसूल होने में, काबिल इज्जत और काबिल एहतराम होने में सब बराबर हैं। इन पर ईमान लाना, हर एक पर ईमान लाना हमारे लिए जरूरी है। किसी एक नबी का भी इनकार माअब अल्लाह दायरे इस्लाम से खारिज कर सकता है। इसी तरह तमाम अंबिया कराम की ताजीम करना, उनका एहतराम करना हमारे लिए जरूरी है, हमारे ईमान का हिस्सा है। हम किसी एक नबी अलैहि सलाम की भी कोई बेतौकीरी नहीं कर सकते, हम दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएंगे। तो इन पर ईमान लाने में सारे नबी बराबर, एहतराम करने में सारे अंबिया बराबर, लेकिन अल्लाह पाक खुद फरमाते हैं कि हमने बाज रसूलों को बाज रसूलों पर फजीलत अता फरमाई है। इन अंबिया कराम में भी अल्लाह सुबहानहू व तआला ने किसी को खलील बनाया है, तो किसी को नजी बनाया है, तो किसी को मसीह बनाया है, किसी को कलीम बनाया है, किसी को अपना हबीब बनाया है। तो ये जो फजीलतें हैं ये अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कराम अता फरमाए। तो जितने अंबिया कराम तशरीफ लेकर आए उन सबको अल्लाह ने इज्जतों और अजमतों से नवाजा, लेकिन जब हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आती है तो एक अलग ही कैफियत नजर आती है। हम चंद अंबिया कराम का जिक्र अगर करते चले तो हमें एक बात महसूस होगी, और खासतौर पर एक उम्मती होने की हैसियत से यकीनन हमारा दिल और ज्यादा खुशी से मामूर हो जाएगा जब हम अपने आका की अजमतों का बयान सुने। अल्लाह ने सबसे पहले नबी हजरत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम, जो सबसे पहले बशर हैं, उनको जब तख्लीक फरमाया, उनकी तख्लीक मुकम्मल हुई तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरिश्तों के सामने उन्हें पेश किया, और फिर अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरिश्तों से कुछ चीज़ों के नाम पूछे, और फरिश्तों ने अपना उज़्र पेश किया कि ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम, बल्ला हमारे पास इसका इल्म नहीं है। और फिर सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने उन तमाम अशिया के नामों का इजहार फरमाया तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म अता फरमाया, और तमाम फरिश्तों ने सजदा करकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की अजमत का इकरार किया है। वो सजदा ताज़ीम का था, इबादत का नहीं था। इबादत तो हमेशा हर जमाने में अल्लाह ही की हुई है, तो उस जमाने में वो रेस्पेक्ट का एक तरीका था कि सजदा किया और एक रेस्पेक्ट करवाई गई, इज्जत और एहतराम और अजमत का इजहार करवाया गया। तो तमाम फरिश्तों ने सजदा किया, इबलीस ने सजदा नहीं किया, इबलीस ने नबी की ताज़ीम नहीं की, ताज़ीम से इनकार किया था, इबादत से इनकार नहीं किया। तो उसका
सिला क्या हुआ? अल्लाह सुबहानहू व तआला ने फरमा फखरुज मिनहा फइन्नका रजीम, क्योंकि अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की है तो हमेशा हमेशा के लिए दाइंदे दरगाह हो गया। लेकिन वो जो सजदा था वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की अजमतों के इजहार का जरिया था। वो सजदा सिर्फ फरिश्तों ने किया। जब बात आई नबियों के नबी हमारे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अजमतों की इजहार की तो अल्लाह पाक ने फरमाया इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। हजरत आदम की अजमत ये थी कि फरिश्तों ने सजदा किया है, मगर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमतों का आलम यह है कि फरिश्ते भी उन पर दुरूद भेजते हैं, अल्लाह भी उन पर दुरूद भेजता है। इसी तरह वो सजदा लम्हा भी था, एक खास वक्त में हुआ, उसके बाद फरिश्तों ने सजदे से सर उठा लिया, वो सजदा खत्म हो गया। मगर हबीब अलैहिस्सलाम की अजमतों की इजहार की बात की कि अजल से दुरूद भेजा जा रहा है, अब तक दुरूद भेजा जा रहा है, और फिर ईमान वाले भी उसके अंदर शामिल हैं हमेशा हमेशा के लिए। इसी तरीके से अल्लाह सुबहानहू व तआला ने हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम, जो अल्लाह के बहुत जिल्ल कदर पैगम्बर है, और कुरान मजीद फुरकान हमीद में सबसे ज्यादा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है। जब वो कोहे तूर पर तशरीफ ले गए उस वक्त की जो कैफियत अल्लाह सुबहानहू व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर बयान फरमाई कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर पर वहां जब पहुंचे तो अल्लाह सुबहानहू व तआला की सिफत कलाम का मजहर एक दरख्त बन गया, और एक दरख्त से एक कलाम की आवाज आ रही, या मूसा इन्नी अनल्लाह रब्बुल आलमीन। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस कलाम की शीरीनी से इतने ज्यादा मुतासिर हुए कि दिल में ये अरमान जागा कि जिसका कलाम इतना हसीन है वो खुद कितना हसीन होगा। तो अल्लाह की बारगाह में दुआ कर बैठे, रब्बी अरिनी अंजु इलैक, बोला मुझे अपना जलवा दिखा, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। अल्लाह सुबहानहू व तआला ने फरमा लन तराना, ए मूसा आप हमें नहीं देख सकते। ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जिन्हें शर्फ़े कर हम कलामी अता फरमाया गया, ये उनकी कैफियत कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर बयान हुई। और जब बात आई नबियों की नबी हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमतों की इजहार की तो अल्लाह ने कुरान में फरमाया सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना। वहां वो तमन्ना कर रहे थे मुझे अपनी जलवे दिखा, और ये अल्लाह ने फरमाया कि 70,000 फरिश्तों के सरदार 70,000 फरिश्तों के साथ जिब्रील अमीन हुजूर को लेने के लिए आए जमीन पर कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह आपसे मुलाकात का मुश्ताक है। और हुजूर को ले जाया गया, हुजूर को ले जाया गया, और प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के किस्से इस सफर मेराज में मस्जिद अक्सा में हुआ, और मस्जिद अक्सा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबियों को नमाज पढ़ाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसल्ला इमामत पर हैं, और सारे अंबिया कराम हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा तक सारे अंबिया कराम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सफ बांधे खड़े हुए हैं। क्या शान होगी उस वक्त मस्जिद अक्सा की, और क्या शान होगी इस नमाज की कि जिसमें जो मुक्तदी हैं वो आम इलाके के अफराद नहीं है बल्कि अपने अपने जमाने के पैगंबर हैं, और जो इमाम है वो हमारे आका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जब ये नमाज हुई तो शायर ने क्या खूब तखय्युल पेश किया कि नमाज अक्सा में जब पढ़ाई तो अम्बिया और रसूल ये बोले, नमाज अक्सा में जब पढ़ाई तो अम्बिया और रसूल ये बोले, नमाज हो तो नमाज ऐसी, इमाम हो तो इमाम ऐसा। ये हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमतों का इजहार इस सफर मेराज में। फिर एक इससे एक मकाम आया सिदरतुल मुंतहा था, जहां जिब्रील अमीन अलैहि सलातो व तस्लीम भी रुक गए और अर्ज किया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर अब मैं बाल बराबर भी आगे गया तो हुजूर मेरे तमाम पर जो है वो जलकर खाक हो जाएंगे। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैफियत के मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, कहा जिब्रील ने सिदरा तलक मेरी रसाई है, अब आगे कितनी मंजिलें हैं नबी जाने खुदा जाने। हुजूर जाने तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे भी आगे तशरीफ ले गए, और सरकार फरमाते हैं हदीस मुबारक कि मैंने अपने सर की आंखों से अल्लाह का दीदार किया, सर की आंखों से अल्लाह का दीदार किया। और सरकार अलैहि सलातो व सलाम वापिस तशरीफ लेकर आए तो सिदरतुल मुंतहा वो एक मकाम है
कि जो इससे नीचे हैं वो ऊपर नहीं जा सकते, जो ऊपर है वो नीचे नहीं आ सकते, क्योंकि फरिश्तों के सरदार जिब्रील भी यहाँ रुक गए कि हुजूर मैं ऊपर नहीं जा सकता, मगर आप जो मेरे आका ताजदार मदीना जनाब सैयदना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे से ऊपर भी गए, ऊपर से नीचे भी आए, और आपने बताया ना नीचे वालों में मुझ जैसा कोई है ना ऊपर वालों में मुझ जैसा। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अहदीस मुबारका में अपनी इन खसाइस का, अपनी अजमतों का इजहार बयान फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने मुझे कुछ चीजें ऐसी अता फरमाई हैं जो सारे नबियों में सिर्फ मुझे मिली है, किसी और नबी को नहीं मिली है। उनमें से एक चीज प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने पूरी जमीन को मेरे लिए पाक करके मस्जिद बना दिया है और पाकी हासिल करने का जरिया बना दिया है। यानी उम्म साबका में अगर किसी को इबादत करनी होती थी तो सिर्फ इबादत गाह में जाकर इबादत कर सकता था, मगर हुजूर जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से हम मुसलमानों के लिए पूरी जमीन मस्जिद बना दी गई है। अगर कोई जाहिरी नजासत ना हो तो जमीन के जिस हिस्से पर आप मौजूद हैं वहीं तकबीर कहकर नमाज करें, आपकी नमाज हो जाएगी। इसी तरह उम्म साबका के अंदर पाकी हासिल करने के लिए सिर्फ पानी का इस्तेमाल था, उसके अलावा कोई और जरिया नहीं था, लेकिन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए अल्लाह ने ये आसानी फरमाई कि वैसे मिट्टी में खेलने को मना किया जाता है, मिट्टी में खेलेंगे तो क्या हो जाएंगे, गंदे हो जाएंगे, बच्चों को बोलते हैं मिट्टी में नहीं खेलना, मिट्टी में खेलने से गंदे हो जाते हैं, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर यह खास करम हुआ कि मिट्टी में हाथ लगाकर चेहरे पर मल लें और मिट्टी में हाथ लगाकर दोनों हाथों पे मल लें तो आप मेले और गंदे नहीं बल्कि आप पाक हो जाया करते हैं। ये हुजूर की उम्मत में होने का सदका है। इसी तरह प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने हमारे लिए माल गनीमत को हलाल कर दिया है, पिछली उम्मतों में माल गनीमत हलाल नहीं था। इसी तरह जो ज़बीहा है जो हम कुर्बानी करते हैं, पिछली उम्मतों के अंदर आसमान से आग आती थी, जिसकी कुर्बानी कबूल होती थी वो आग लेकर चली जाती थी, और जिनकी कबूल नहीं होती थी वो जमीन पर पड़ी रह जाती और सबके सामने शर्मिंदा होना पड़ता था। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन का सदका हमें ये मिला कि जो जानवर हम कुर्बान करते अल्लाह के नाम पे, कहा अब इसको खाने की तुम इजाजत दे दी गई है, अब आसमान से आग नहीं आएगी बल्कि हुजूर की उम्मत के गुलामों के आमाल पर पर्दा रह गया है, अल्लाह ने किसकी कबूल की है ये अल्लाह ही को पता है, बंदे सारे के सारे खुश हो जाएं कि हुजूर के सदके में हमारी कुर्बानियां कबूल हो गई। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने मुझे तमाम मखलूकात की तरफ नबी बनाकर भेजा है। ये सिर्फ हमारे आका की शान है। जितने पहले पैगंबर तशरीफ लेकर आए मखसूस इलाकों के लिए, मखसूस जमानों के लिए, मखसूस कौमों के लिए थी, मगर हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह कयामत तक के पैगंबर बनकर आए कि आप आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कल बरोज आखिरत जो इम्तियाजी शान हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आता होंगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला सबसे पहले मुझे मेरी कब्र से निकालेगा, उसके बाद बाकी मखलूकात का हश्र होगा। रोजे हश्र सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि शफाअत का सेहरा सबसे पहले तुम्हारे आका के सर पर सजाया जाएगा। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने गुलामों की शफाअत करने वाले होंगे। शफाअत के कई मदारिज और मरातिब होंगे, हम उसकी तफसील की तरफ नहीं जाते, बस इतनी बात है कि आप मस्जिद नबवी शरीफ की जियारत के लिए अगर जाएं, बाबू सलाम से आप दाखिल हों तो लेफ्ट हैंड पर आपको एक रिवायत लिखी हुई नजर आएगी, सरकार फरमाते शफाअती लि अहलिल कबाइर उम्मती, मेरी शफाअत तो मेरी उम्मत के गुनाह कबीरा करने वालों के लिए है। जो नेकोकार हैं वो अपने अमल से जन्नत में जाएंगे और जो गुनाहगार उन्हें मोहम्मद मुस्तफा के साथ जन्नत में लेकर। किसी ने कहा कि वो मुल्जिम अपना मुकदमा कैसे हार सकता है जिसके वकील मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, तो बात ये है कि बिला शुबा हुजूर जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने गुलामों की शफाअत फरमाएंगे। हुजूर वकील नहीं है, हुजूर शफी है, क्योंकि वकील का काम यह होता है कि वो अपने मुल्जिम का जुर्म साबित ना होने दे, अगर जुर्म साबित हो गया तो फिर सजा से कोई नहीं बचा सकता, उसका सारा जोर इस बात पर होता है कि मेरे मौकिल ने ये काम किया ही नहीं है, मेरे मौकिल से जुर्म सरजद हुआ ही नहीं है, वो उसको डिफेंड करने की कोशिश करता है। लेकिन जो शफी है वो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक और अमीन है, सरकार ने तो हमेशा सच कहा, हुजूर अल्लाह की बारगाह में ये नहीं फरमाया कि मेरी उम्मत ने ये नहीं किया,
बल्कि वो तो शफात करेंगे, कहेंगे मौला किया इन्होंने है, ये नाफरमानी भी की है, मगर इनको ना देख, मेरी निस्बत को देख ले, मेरे आने को देख ले। और जब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफात फरमाएंगे, ये आप बखूबी जानते हैं कि जब हम किसी की सिफारिश करते हैं तो क्या कहते हैं, ये मेरा अपना है। ख्याल करना जरा, ये अपना बंदा है, जब अपना कहा जाता है तो सामने वाला समझ जाता है बड़ा खास भी, वो कहता है आपका है तो समझो हमारा, परेशान नहीं हो, काम आपका हो जाएगा। हुजूर जब सिफारिश फरमाएंगे तो अल्लाह की बारगाह में क्या कहेंगे, सरकार कहेंगे ये मेरे हैं, सरकार अपने गुलामों के मुतालिक करेंगे ये मेरे हैं। अल्लाह फरमाएगा हबीब जो तेरे हैं वो मेरे हैं, आप भी जन्नत में जाइए, अपने गुलामों को भी अपने साथ जन्नत में ले जाए, अपने आमाल की बस बदौलत नहीं, हुजूर की शफाअत के सदके में हुजूर के गुलाम, हुजूर की उम्मत जन्नत में जाएगी। इसी तरह प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अल्लाह सुभानहु व तआला रोजे हशर मुझे हम्द का झंडा अता फरमाएगा, और उस झंडे के नीचे सिर्फ मेरी उम्मत नहीं होगी बल्कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा तक जितने पैगंबर तशरीफ लेकर आए वो सारे के सारे नबी हमारे नबी के झंडे के नीचे जमा होंगे। सरकार ने फरमा रोजे हशर अहले जन्नत की 120 सफें होंगी, उन 120 सफों में 80 सफी गुलामाने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होंगी। ऐसे अजीम व शान आका का अल्लाह ने हमें उम्मती बनाया है, हम जितना भी अपनी किस्मत पे नाज करें वो कम है, हक गुलामी अदा करना है। और वो ये कि हम तो अपने आका पे नाज कर रहे हैं, काश हम ऐसे उम्मती बन जाए कि आका भी हम पे नाज करें। हुजूर आए इसलिए थे कि हमें जिंदगी गुजारने का सलीका सिखा दें। हुजूर को तमाम खजानों की कुंजी अल्लाह ने अता फरमाई, मगर आपने कॉमन मैन की लाइफ गुजारी, एक आम इंसान की जिंदगी गुजारी, ताकि हमें जिंदगी गुजारने का सलीका आ जाए। हुजूर ने पानी दिया तो हमें सिखाने के लिए, खाना खाया तो हमें सिखाने के लिए। अब हमें एक छोटा सा काम करना है जो इस महफिल का मकसद भी हो जाएगा, वो ये कि जो डेली प्रैक्टिस हम कर रहे हैं वही प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है, बस हमें एक छोटी सी नीयत करनी होगी। वो नीयत ये है कि मैं अपनी जिंदगी का अपना हर काम हुजूर की सुन्नत के मुताबिक करूंगा। पानी तो मैंने पीना ही है, क्यों ना उस अंदाज में पीऊं जैसे मेरे नबी ने पीना सिखाया है। खाना तो मैंने अल्टीमेटली खाना ही है, तो क्यों ना इस अंदाज में खाऊं जैसे मेरे नबी ने मुझे सिखाया है। घर से तो बाहर जाना ही है, तो क्यों ना इस अंदाज में बाहर निकलूं जैसे मेरे नबी ने मुझे सिखाया है। लिबास को तब्दील करना ही है, तो क्यों ना वो तरीके इख्तियार करूं जैसे मेरे नबी ने मुझे सिखाया है। तो आप यकीन जानिए जिंदगी बड़ी हसीन हो जाएगी। मैं नहीं कहता ऐसा करो वैसा करो, उनकी सीरत आईना है, आईना देखा करो। हम जब घर से निकलते तो आईना देखते हैं, क्यों देखते हैं, ताकि हम सवर जाएं, हम खूबसूरत लगे, हम अच्छे लगे। अगर कोई ऐब है तो हम खुद अपने आप को देखकर ठीक कर लेते हैं ताकि दूसरा निशानदेही ना करे। तो जो दीवार का लगा हुआ आईना है वो हमारे जाहिर को संवारता है, और सीरत मुस्तफ़ा वो आईना है जो जाहिर को भी हसीन करता है बातिन को भी हसीन करता है। मैं नहीं कहता ऐसा करो वैसा करो, उनकी सीरत आईना है, आईना देखा करो। गुम्बदे खजरा का साया दौलत दुनिया होती, अब किसी और तरफ क्या देखना, बस इस तरफ देखा करो। मैं इंतहाई शुक्र गुजार हूँ अपने तमाम दोस्तों और साथियों का जिन्होंने मुझे यहाँ मदऊ किया, और आप तमाम अहबाब का जिन्होंने बड़े प्यार मोहब्बत और खुलूस के साथ मुझे समाज फरमाया। अल्लाह करीम की बारगाह में दुआ करते हैं कि अल्लाह करीम इस मुख्तसर सी हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, और जो मुफीद बातें लाइक अमल है अल्लाह पाक उसको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जो अजीम शान आका अल्लाह ने हमको अता फरमाए अपने इस गुलामी पर, अपने इस उम्मती होने पर अल्लाह हमें फख्र करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व मा अलैया इल्ला अल बलागुल मुबीन।